नमस्कार दर्शक बंधु बंगोपसागर में सक्रिय होइछि लघुचाप एहार प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। आभ्यंतरीण और उत्तर ओडिशा रे विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा हेबार मध्य संभावना रही। जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व चैनल रे नुआ होइथिले चैनल को सब्सक्राइब करी वीडियो को गोटिए लाइक कर दियंतु। पाखरे थिबा घंटी चिन्ह को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दियंतु जहा द्वारा सबु वीडियो अपडेट पाई परिबे। बंगोपसागर में सृष्टि होइछि लघुचाप आभ्यंतरीण और उत्तर ओडिशा रो विभिन्न स्थान प्रबल घड़घड़ी सहित वर्षा हेबार संभावना रही। अक्टोबर 3 पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग सूचना प्रदान करिछि। उत्तर पूर्व पार्श्ववर्ती पूर्व बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि होइछि। 48 घंटार यह आहुरी घनीभूत होई स्पष्ट चिन्हित लघुचाप परिणत हेबो। लघुचाप घनीभूत हेबा परे उत्तर ओडिशा और पश्चिम बंग आड़कू मुहाई पारे। लघुचाप जोगु प्रबल वर्षा थिबारु 3 दिन पर्यंत ऑरेंज वार्निंग जारी करा जाइछि। 30 तारिख रे केन्दुझर मयूरभंज जाजपुर भद्रक और बालेश्वर में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। एही सब जिलार किछि स्थान में 70 ରୁ 200 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा होई पारे बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु पूर्वानुमान करा जाइछि। सेही भली 1 तारिख रे आभ्यंतरीण ओडिशार विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होई पारे। सुंदरगढ़ अनुगुल देवगढ़ बरगढ़ संबलपुर झारसुगुड़ा सोनपुर बलांगीर केन्दुझर मयूरभंज जिलार किछि स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होई पारे। केन्द्रापड़ा नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल बौद्ध नयागढ़ कटक ढेंकानाल जाजपुर बालेश्वर भद्रक जिलार किछि स्थान में प्रबल वर्षा होई पारे बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना मिली। आसंता 2 और 3 तारिख रे आभ्यंतरीण ओडिशा और उत्तर ओडिशार अनेक स्थान में प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु अनुमान करा जाइछि।